अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऑटो डॉक्टर में आपको खुश आमदीद। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि बाइक की ब्रेक दबाने पर इसमें से चूं चूं की आवाज़ क्यों आती है और उसे कैसे हल किया जाता है। ये एक डिटेल्ड वीडियो है, इसलिए इसे आखिर तक लाजमी देखिएगा। दोस्तों, जो पुराने मॉडल आए हैं उनकी यहाँ पर एक गोट लगी होती है जिसके साथ चैन की बड़ी गरारी जुड़ी होती है। अगर हम एक्सल को निकाल भी लें तो ये गरारी वहीं पर रहती है और चैन कवर के अंदर नहीं गिरती, जिससे चैन कवर महफूज रहता है और उस पर कोई डेंट नहीं आता। लेकिन नए मॉडल में ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपने एक्सल निकाला तो पूरा हब या फिर वो गरारी इस चैन कवर के अंदर गिर जाती है, जिससे चैन कवर डैमेज होता है। इसको बचाने के लिए हमें सबसे पहले इस चैन कवर को 10 की चाबी से खोलना होगा। उसके बाद हम एक्सल की स्प्लिट पिन को निकालेंगे। ब्रेक पट्टी को खोलने के लिए मैंने 12 नंबर की चाबी का इस्तेमाल किया है। अब 17 की चाबी का इस्तेमाल करते हुए हमने इसका एक्सल खोलना है। यहाँ पर गौर कीजिए, जब मैं एक्सल निकालूंगा तो पूरी गरारी नीचे गिर जाएगी। अब हमने बाइक को थोड़ा सा टेढ़ा करके इसका व्हील बाहर निकाल लेना है। दोस्तों, अगर हमने सिर्फ चूं चूं की आवाज़ ख़त्म करनी हो तो हमने सिर्फ इसके स्प्रिंगों पर ग्रीस लगा देनी है और इस जगह को रेगमाल से साफ़ कर देना है, जिससे वो चूं चूं की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। लेकिन ये क्योंकि काफ़ी अर्से बाद मैं खो रहा हूँ, इसलिए इसे मैं प्रॉपर पहले साफ़ करूँगा, फिर फिट करूँगा, आखिर पर ग्रीस लगाऊँगा और तब जाकर पूरे व्हील की फ़िटिंग होगी।
दोस्तों केम पिन पर ग्रीस लगाने के बाद हम इसे फिट कर देंगे। उसके बाद हमने इसके पी के निशान को बिल्कुल सीधा रखना है। पी इस तरह अंदर को सीधा आएगा। दोस्तों उसके बाद यहाँ पर एक चमड़े की वाशर रखती है, हमने ये लगानी है। ये अंदर जाने वाले पानी को रोकती है। दोस्तों ये पतरी चमड़े की वाशर के ऊपर आती है, लेकिन एक बात जहन में रहे, ये पतरी और ये केम पर बना हुआ डॉट बिल्कुल अमूद होने चाहिए। दोनों के दरमियान 90 डिग्री का ज़ाविया होना चाहिए। ये बिल्कुल सीधा हो एल की तरह। दोस्तों जैसे केम पिन पर निशान है, वैसा ही निशान केम के लीवर पर भी है। ये दो निशान आमने सामने रखकर आपने 10 का काबला टाइट कर देना है। दोस्तों अब हमने लेदर के स्प्रिंगों को बिठाना है। ये बिठाने के बाद हमने दोनों पिनों पर ग्रीस लगानी है, जिसके बाद हम लेदर को फिट कर देंगे। दोस्तों गरारी वाले हब के बेरिंग की अंदरूनी साइड खुली होती है, यहाँ से हम इसे ग्रीस लगा सकते हैं, जिससे ये ज़्यादा अर्सा चलेगा। दोस्तों ग्रीस लगाने के बाद इसके बुश को हमने कुछ इस तरह से फिट करना है। अब आते हैं मेन मसले की जानिब कि ब्रेक दबाने पर चूं चूं की आवाज़ क्यों आती है। दरअसल जब हम ब्रेक को प्रेस करते हैं तो ये दो स्प्रिंग इकट्ठे होते हैं, साथ आने की कोशिश करते हैं और यहाँ पर टच होते हैं। यही वजह है कि कंपनी ने इस जगह को टेपर कर दिया है, यानी यहाँ से माल उठा लिया है, जिसकी वजह से अब स्प्रिंग यहाँ पर टच नहीं होते। लेकिन फिर भी कभी कभार यहाँ पर टच होना शुरू हो जाते हैं और चूं चूं की आवाज़ आती है। अगर हम इस पर ग्रीस लगा दें तो ये आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों हब की इस तरफ ये ओ रिंग लगा है। ये आपको याद होगा हमने एक बेरिंग में भी ग्रीस लगाई है, उसका एक सिरा खुला था। ये वहाँ तक पानी के जाने को रोकती है। ये उस तरफ एक सील बन जाती है जहाँ से पानी नहीं जा सकता। अगर हम यहाँ पर उस हब को फिट करेंगे तो यहाँ से पानी उस बेरिंग तक नहीं जा सकता, जिससे बेरिंग ज़्यादा अरसा चलता है। दोस्तों यहाँ पर भी एक सील है, इस सील पर भी हमने ग्रीस लगानी है और इस सील को लगाने के बाद इसकी एक स्पेशल गोट होती है, ये लाजमी रखनी है आपने। अगर ये भूल जाए तो व्हील वहीं पर जाम हो जाता है। तो दोस्तों चलिए अब बारी बारी हर एक चीज़ को अपनी जगह पर फिट करते हैं।
दोस्तों आपने चैन को इतना टाइट करना है कि चैन के दरमियान में से 15 से 20 मिलीमीटर की प्ले बाकी रहे। यही काम आपने दोनों तरफ से करना है, दोनों तरफ बराबर काबिल टाइट हों। चैन एडजस्टर पर बना हुआ ये निशान चिमटे पर बने हुए निशान के तीसरे के सामने आ रहा है, तो दूसरी तरफ भी हमने इतना टाइट करना है कि ये चिमटे के बने हुए तीसरे निशान के सामने आ जाए। दोस्तों अब व्हील को घुमाएं, ब्रेक प्रेस करें और फिर 17 की चाबी से एक्सल को टाइट करें। इस तरह लेदर हब को बिल्कुल दरमियान में ले आते हैं। अगर ऐसा काम ना किया जाए तो लेदर हल्के हल्के उस ड्रम के साथ स्लीव के साथ टच होते रहते हैं और हमें व्हील हार्ड महसूस होता है। दोस्तों मैं एक बार चैन कवर को भी अच्छी तरह से साफ़ करूँगा, उसके बाद हम इसका चैन कवर फिट करेंगे और आखिर पर 10 की चाबी से इसके सारे काबिले टाइट कर देंगे। दोस्तों अब हमें इस ब्रेक की केबल को फिट करना है और इसके आखिर पर एडजस्टर नट लगाना है। याद रहे जब हम ब्रेक के पैडल को 1 इंच नीचे दबाएं तब जाकर ये ब्रेक काम करना शुरू हो, यानी तब जाकर ये व्हील जाम होना शुरू होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।